رحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان انه لكم عدو مبين صدق الله العظيم. حضرات محترم, کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی روشنی میں اسلامی اخلاق و آداب کے بیان سے قبل ایک مرتبہ بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں درود شریف کا نذرانہ پیش کرنے پڑھے. اللہم صلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد مع الجود والکرم وعلی آلہ و صحابہ و بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. محترم حضرات, جیسا کہ گزشتہ اتوار کو اپنے اسی درس حدیث کے پروگرام میں ہم نے عرض کیا تھا کہ حذر و اباحت کا بیان, یعنی کون سی چیزیں جائز ہیں کون سی چیزیں ناجائز ہیں, خاص طور پر ہماری زندگی میں پیش آنے والے معاملات, کھانا پینا, چلنا پھرنا, اٹھنا بیٹھنا, کپڑے پہننا, اور کون سی چیزیں استعمال کرنا ہے کون سی چیزیں استعمال نہیں کرنا ہے, ان سب کے متعلق جو احادیث کریمہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات ہیں انہی کا بیان چل رہا ہے. گزشتہ اپنے اس درس میں کھانے کے متعلق یہ بیان ہوا تھا کہ داہنے ہاتھ سے یعنی سیدھے ہاتھ سے کھانا یہ سنت رسول اللہ ہے, بائیں ہاتھ سے نہیں کھانا چاہیے, بائیں ہاتھ یعنی الٹا ہاتھ, اس سے کھانا پینا سخت منع ہے, یہ شیطان کا طریقہ ہے. رسول اعظم صلی اللہ تعالی وسلم کا طریقہ یہی رہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر کام میں جس میں بھی دایاں بایاں ہو اس میں داہنے سے ہی شروع فرماتے ہیں. جیسے کھانا ہے تو بھی ہاتھ دائیں ہاتھ سے, سیدھے ہاتھ سے, یہاں تک کہ حضور کنگھی بھی کرتے تھے تو پہلے سیدھے دائیں طرف پھر اس کے بعد بائیں طرف, کپڑا پہننے میں پہلے سیدھا پیر پائنچے میں داخل کریں پھر اس کے بعد بایاں پیر, وضو کرنے میں بھی پہلے دایاں ہاتھ دھوئیں گے اس کے بعد بایاں ہاتھ, پہلے سیدھا پیر اس کے بعد پھر الٹا پیر. تو جس چیز میں بھی دایاں بایاں ہے وہاں پر سیدھے کو استعمال کرنا یہ سنت رسول اللہ ہے. صرف اور صرف استنجا کے لیے, جب ٹوائلٹ جاتے ہیں استنجا کے لیے جاتے ہیں تو وہاں پر بایاں ہاتھ الٹے ہاتھ کا استعمال ہوگا دھونے کے لیے, لیکن کھانے پینے اور دیگر امور میں, یہاں تک کہ لین دین میں بھی سیدھے ہاتھ سے ہی لین دین کرنا چاہیے. لین دین جیسے کسی کو کچھ دینا ہے تو آپ سیدھے ہاتھ سے دیجئے, اور لینا ہے تو بھی سیدھے ہاتھ سے لیجئے. سیدھے ہاتھ سے لین دین میں برکتیں ہیں, کیونکہ یہ شیطان کا طریقہ نہیں ہے بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, کلوا مما رزقکم اللہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین, کھاؤ اس میں سے جو اللہ نے تمہیں روزی عطا فرمائی اور شیطان کے قدموں پر نہ چلو, بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کئی مرتبہ اس کا ذکر فرمایا, ولا تتبعوا خطوات الشیطان, شیطان کے قدموں پر نہ چلو, یعنی جو شیطان کا طریقہ ہے, شیطان کا جو انداز ہے اس کو نہ اپناؤ. اور یہ ہمیں کیسے پتہ چلا کہ شیطان کا طریقہ ہے؟ ہم نے تو کبھی دیکھا ہی نہیں شیطان کو, کبھی نظر ہی نہیں آتا ہے, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے ہمیں بتا دیا کہ کھانے پینے میں سیدھے ہاتھ سے کھانا یہ سنت رسول اللہ ہے اور الٹے ہاتھ سے کھانا پینا یہ شیطان کا طریقہ ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کے فرمان کے مطابق بھی شیطان کے قدموں پر نہ چلو, یعنی اس کے طریقے کو نہ اپناؤ. اسی طرح سے حرام چیزوں کو کھانا یہ شیطان کا طریقہ ہے, حلال چیزوں کو کھانا
ये अल्लाह के नबियों का तरीक़ा रहा। जितने भी नबी दुनिया में तशरीफ़ लाए उन्होंने ख़ुद भी और अपनी उम्मतों को हलाल खाने ही की तालीम दी और हलाल चीज़ों के इस्तेमाल ही की तालीम अता फ़रमाई। और हमारे आका हुज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में भी यही है कि जो भी खाएं वो हलाल हो। हलाल का मतलब ये नहीं है कि बस लिखा हुआ है हलाल, बहुत सारे होटलों में हलाल लिखा रहता है, अब आपने उस पर एतमाद कर लिया, हलाल प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि हलाल किस सूरत में हलाल है। दुनिया वालों के कहने से हलाल नहीं है, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल ने जिसे हलाल फरमाए वो हलाल है, अल्लाह और उसके रसूल ने जिसे हराम फरमाए वो हराम है। अगर किसी काफिर ने ज़बह कर दिया, अगरचे वो बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर पढ़ करके ज़बह कर रहा है, शरई तरीक़े से ज़बह कर रहा है, शरई तरीक़ा जैसा है बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर पढ़ करके ज़बह करते हैं, लेकिन ज़बह करने वाला काफिर है, मुर्तद है, तो वो ज़बीहा हलाल नहीं है। चाहे कितना बड़ा बोर्ड लगा हो हलाल, मैकडोनल्ड भी अब हलाल लिखा रहता है, मुकम्मल उनका प्रोडक्ट्स जो है उसमें कोई इस बात का एतमाद नहीं है, भरोसा नहीं है कि सुन्नी सही अकीदा का ज़बीहा है, तो इसलिए उससे खाने में एहतराज़ परहेज़ ही करना चाहिए, बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। क्या अगर उसका नहीं खाएंगे तो मर जाएंगे, ज़िंदा नहीं रहेंगे? ज़िंदा रहने के लिए अल्लाह ताला ने हलाल चीज़ें पूरी रुए ज़मीन पर रखी हैं, बहुत सारी हलाल चीज़ें। इसीलिए अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, कुलू मिन तय्यबाती मा रज़क़नाकुम, हमने जो तुम्हें रिस्क दिया उसमें से पाक चीज़ें खाओ। पाक कब हैं? जिन चीज़ों को ज़बह किया जाता है, जिन जानवरों को शरई तरीक़े से मुसलमान सुन्नी सहील अकीदा ने ज़बह किया तो वो हलाल भी है पाक भी है, और अगर काफिर ने ज़बह किया तो वो हलाल ही नहीं है। चाहे बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर पढ़ करके ज़बह कर रहा है, तीन मरतबा हाथ पेरा है, शरई तरीक़े से ज़बह किया, तब भी वो हलाल नहीं। तो इस चीज़ को हमेशा याद रखिए। इस्लामी अखलाक व आदाब में खाने पीने के मुतालिक गुज़श्ता दर्स में ये भी बताया गया था कि दस्तरखान बिछा कर अदब के साथ बैठ करके खाएँ, चलते फिरते खाना ये इस्लामी अखलाक व आदाब में से नहीं है। जबकि हम सब जानते हैं कि चलते फिरते खाना ये इंसानों का भी तरीक़ा नहीं, जानवरों का है। जानवर बैठ के नहीं खाते, वो चलते फिरते खाते रहते हैं। हमको तो अल्लाह ने अशरफुल मखलूकात बनाया, तो जहाँ कहीं बुफेट सिस्टम है तो वहाँ खाने की ज़रूरत नहीं है, उनको खुदा हाफिज़ कह के आ जाएँ तो बहुत अच्छा है, या अगर कहीं बैठने का इंतज़ाम होता है तो आप ले कर के बैठ कर खाएँ। ये चलते फिरते खाना ये इस्लामी अखलाक व आदाब के ख़िलाफ़ है, सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ है। तो खाने के मुतालिक कुछ आदाब गुज़श्ता बयान किए गए थे, उसमें से एक चीज़ ये भी थी कि खाना खाने से पहले हाथ धोना और खाना खाने के बाद हाथ धोना, ये भी सुन्नत रसूलुल्लाह है। जब कभी भी आप खाने के लिए बैठें तो पहले दोनों हाथ अच्छी तरह से धुल लें। आज डॉक्टर्स भी यही कहते हैं कि आप खाने से पहले अच्छी तरह से हाथ धुल लो, बल्कि डॉक्टर्स तो ये कहते हैं कि बाहर से कहीं से आए घर में आप पहुंचे तो पहले हाथ धुल लो अच्छी तरह से, साबुन से हाथ धुल लो, पता नहीं कितने जरासीम लगे होंगे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करने की नीयत से अगर धोएंगे तो सुन्नत रसूलुल्लाह पर अमल का सवाब भी मिलेगा, बाकी बीमारियों से तो इंशाल्लाह महफूज ही रहेंगे। आज खाने पीने से ही ताल्लुक़ रखने वाली कुछ हदीसें हैं, उनके मुतालिक कुछ तबसरा और कुछ अहकाम बयान करने हैं। हाँ, तिर्मिज़ी शरीफ और इब्ने माजा ने मक़दाम इब्ने मादी करब रदी अल्लाह तआला से रिवायत की, कहते हैं कि मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि आदमी ने पेट से ज़्यादा बुरा कोई बर्तन नहीं भरा, इब्ने आदम को चंद लुक्मे काफ़ी हैं जो उसकी पीठ को सीधा रखें, अगर ज़्यादा खाना ज़रूरी हो तो तिहाई पेट खाने के लिए और तिहाई पानी के लिए और तिहाई सांस के लिए। सुन्नत रसूलुल्लाह भी है, तिब्बे नबवी भी है कि पेट भर करके न खाएं, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है ये हम लोगों की आदत बनी हुई है, अच्छा लगा तो खूब पेट भर के खा लेते हैं।
अब पानी के लिए जगह रहे ना रहे उसकी कोई फिक्र नहीं, पानी तो बस बाद में पीना है, तब तक थोड़ा बहुत हजम हो जाएगा। कई कई लोग ज़बरदस्ती करते हैं कि हजरत खाइए अभी, आपको तो वहाँ जाना है यहाँ। अरे हम अपने हिसाब से थोड़ा खाएंगे, लेकिन ज़बरदस्ती उसमें जो है डाल करके, जबकि सुन्नत रसूलुल्लाह यह है कि ज़्यादा न खाएं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुराक के बारे में अगर आप मालूम करेंगे तो आप ताजुब करेंगे। एक दस्तरखान पर एक से ज़्यादा कभी कोई ग़िज़ा न रही, या तो खजूर, या तो सत्तू है, या तो सिरका है। तो आजकल जो कई किस्म के खाने हैं, बहरहाल मुबाह हैं, नाजायज़ तो नहीं है, लेकिन फिर भी खाने में हमको बहुत थोड़ा एहतियात करना चाहिए। अक्सर जो बीमारियां पैदा हो रही उसकी एक वजह यह है कि हम खाने में बहुत बेएहतियाती करते हैं। बेएहतियाती का मतलब अच्छा लगा तो खूब दबा के खा लेना है, चाहे वो गोश्त हो, चिकना हो, कुछ नहीं, बस पेट भरना चाहिए। ऐसा नहीं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक की रोशनी में, तिब्बे नबवी की रोशनी में, बल्कि आज आप बड़े बड़े डॉक्टर्स से भी अगर पूछेंगे तो यही आपको मशवरा देंगे कि पेट के तीन हिस्से करें, एक हिस्सा खाना, एक हिस्सा पानी, एक हिस्सा सांस के लिए। तो तीन हिस्से का मतलब ये हुआ कि जितना पेट भर के खा सकते हैं, जैसे मिसाल के तौर पर एक प्लेट भर के आप खाएंगे तो पेट भरेगा, तो आप उसको तीन हिस्से कर दीजिए, उसमें से एक ही हिस्सा खाइए। ये आदत बन जाए तो इंशाल्लाह बहुत सारी बीमारियों से महफूज रहेंगे, क्योंकि तिब्बे नबवी यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े ज़िंदगी को, आदाब व अखलाक को अपना लेने में एक तो सुन्नत रसूलुल्लाह पर अमल का भी सवाब है, और उसकी बरकत से अल्लाह ताला बीमारियों से महफूज फरमाता है। जिन बुज़ुर्गों ने उस पर अमल किया अल्हम्दुलिल्लाह, उनकी ज़िंदगी में कभी ऐसा नहीं देखा जाता था जो आजकल बड़ी बड़ी बीमारियां लाहिक हो रही हैं, ऐसी ऐसी ख़तरनाक बीमारियां जिनको सुन करके आदमी पागल हो जाए। ऐसी बीमारियां पहले नहीं थी, अब जो है कसरत हो गई है। बहरहाल जहां तक मुमकिन हो सके खाने में थोड़ा सा कमी लाना है। कमी का मतलब यह है कि एकदम भर पेट करके ना खाएँ, उसमें तीन हिस्से करें, एक हिस्सा खाना, एक हिस्सा पानी, और एक हिस्सा सांस के लिए खाली रखें, यानी भूख बाकी रहे, इतना ना खाए कि अब भूख ख़त्म हो गई, बल्कि भूख बाकी रहे, तो इंशाल्लाह उसकी बरकत से खाना जो है वो नुकसानदेह नहीं होगा। एक और हदीस पाक है, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रदियल्लाहु तआला से रिवायत, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक शख्स की डिकार की आवाज़ सुनी, फरमाया अपनी डिकार कम कर, इसलिए कि क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा भूखा वो होगा जो दुनिया में ज़्यादा पेट भर के खाता है। बहुत ज़्यादा पेट भर के खाते हैं, थोड़ी देर में डिकार आती है ना, ओ भाई, आदमी सोचता है कि चलो पेट को खाना लग गया, जिस्म को फ़ायदा हो गया, लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ये ज़्यादा खाने वाला क़यामत में ज़्यादा भूखा रहेगा, और वो परेशान रहेगा, उसको वहाँ खाना तो मिलने वाला नहीं है जल्दी। अब वो अल्लाह ताला का फ़ज़ल जिस पर हो जाए उसके लिए आसुदगी होती है, वरना वो भूखा रहेगा। इसलिए भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यही है कि कम खाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खजूर खाते देखा, और हुजूर इस तरह बैठे कि दोनों घुटने खड़े थे, मतलब एक खाने का, एक खाने के लिए बैठने का एक तरीका यह है कि दोनों पैर खड़ा करके, उकड़ू बैठना जिसे बोलते हैं, और एक तरीका यह है कि एक पैर बिछा हो, एक पैर खड़ा हो, लेकिन आजकल ये बहुत दुश्वार है, अक्सर के लिए मुश्किल है, दुश्वार है, इस तरह बैठ भी नहीं पाएंगे। लेकिन अगर चार जानों भी बैठते हैं, चार जानों जैसे आमतौर पर बैठते हैं, पालती मार के जिसे कहते हैं, इस तरह भी बैठ के खा सकते हैं, सुन्नत के ख़िलाफ़ नहीं है, लेकिन इस तरह बैठने में खाना ज़्यादा खाया जाता है, इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो इस तरह बैठते थे कि खाना भी कम खाया जाए, इसलिए वो तरीक़े सुन्नत है। बहरहाल जहाँ तक मुमकिन हो सके सुन्नत रसूलुल्लाह पर अमल करने की कोशिश करें। हुजूर सल्लल्लाहु तआला वसल्लम की जो सुन्नतें हैं उन सुन्नतों से नफ़रत न की जाए। अगर उसका इस्तेहज़ा या नफ़रत कोई करता है, कह रही ये क्या पागलपनी है, ये ऐसा थोड़ी है, तो उससे सुन्नत रसूलुल्लाह की तौहीन की बुनियाद पर कुफ्र हो जाएगा। अमल न कर पाए वो अलग बात है, वो अपनी हमारी कोताही है कि हम अमल नहीं कर पाए, लेकिन उसकी तौहीन ना हो और उसका इस्तेहज़ा और मजाक ना हो, बल्कि उसी को अच्छा समझे जो सुन्नत रसूलुल्लाह है।
अगर हम उस पर अमल नहीं कर पा रहे तो अपनी कोताही पर अपने आप को मलामत करें। खाने के मुतालिक एक चीज़ ये भी अर्ज करनी है, दूसरे के पास खाने पीने की चीज़ है तो कीमत से ख़रीद कर खा पी ले, वो कीमत से भी नहीं देता और उसकी जान पर बनी है तो उससे ज़बरदस्ती छीन ले, और अगर उसके लिए भी यही अंदेशा है कि कुछ ले ले और कुछ उसके लिए छोड़ दे, ये उस सूरत में है कि जैसे अगर हम ऐसी जगह पहुँचे कि हमारे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है और जो हमारे साथ में है उसके पास खाने के लिए कुछ चीज़ें हैं, तो ऐसी सूरत में उससे मांगने की इजाज़त है, क्योंकि अब भूखा रहेगा तो ये अपने लिए नुकसानदेह है। जब तक जितना बर्दाश्त हो सकता है बर्दाश्त करे, लेकिन जहां बर्दाश्त नहीं हो सकता है और जान पर बनी है तो अब वो जो सामने शख्स है उससे मुतालबा करे कि मैं कुछ पैसे दूंगा, आप मुझे इस कीमत के बदले में दे दें। अगर उसके बावजूद भी वो नहीं देता है तो ज़बरदस्ती उससे लेने की इजाज़त है, इतनी ही कि जिससे उसकी जान बच जाए। हालांकि अखलाकी फरीज़ा यही है कि उसको मांगने वाले को दे देना चाहिए कि इसके पास है भी नहीं और ये भूख से निढाल है। अगर हमारे पास अल्लाह ताला का दिया हुआ मौजूद है और कोई दूसरा भूखा शख्स मांग रहा है और ये कह रहा है कि मैं भूखा हूँ, तो उस भूखे को खाना खिला देना चाहिए। अब अगर झूठ बोल रहा है तो वो झूठ का वबाल उस पर होगा, लेकिन सामने वाला अगर अपने आप को भूखा कह रहा है तो भूखे को खाना खिलाना बड़ा सवाब है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशात फरमाते हैं कि अगर भूखे को आपने खाना खिला दिया, उसकी तबीयत खुश हो गई, उसके चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई, तो अल्लाह ताला अपनी रहमत से करीब फरमाता है, उस बंदे को बेपनाह नवाजता है जो भूखों को खाना खिला दे। बहुत कम ऐसे अफराद मिल जाते हैं जो भूखे हैं, वरना अक्सर उनको इतना दिया जा चुका होता है कि वो खुद भी नहीं खाते हैं, उठा के ले जाके फेंक देते हैं। तो उन जिनके पास मौजूद है उनको देने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे तलाश करें कि जो वाकई भूखे हैं और उनको सख्त ज़रूरत भी है। कुछ मसाइल इस सिलसिले में और ये हैं, मुस्तहब ये है कि हाथ धोते वक्त खुद अपने हाथ से पानी डाले, दूसरे से उसमें मदद न ले, यानी उसका वही हुक्म है जो वज़ू का है। खाना खाने के वक्त हाथ धोना जो कि सुन्नत रसूलुल्लाह है, वैसे आजकल आमतौर पर बेसन वाश बेसन है उसमें हाथ धो लिए बैठ गए, लेकिन कभी कभी जब दस्तरखान बिछा है और वहीं पर हाथ धुलाने के लिए अगर लाते हैं तो मुस्तहब यह है कि खुद ले करके धुल ले, मेज़बान को तकलीफ़ न दें कि जैसा कि बाज़ लोग बैठे रहते हैं कि आप आओ हमारा हाथ धुलाओ, तो मेज़बान को एक तरह से ये तकलीफ़ देना हुआ। इसलिए सुन्नत रसूलुल्लाह ये है कि आप खुद अपने हाथ से लेकर के धुल लें, ये बेहतर तरीक़ा है। लेकिन अगर मेज़बान अपनी उसमें खिदमत बेहतर समझता है कि आपका हाथ धुलाना चाहता है तो उसमें कोई हर्ज नहीं। जैसे कोई बुज़ुर्ग हैं, कोई पीर हैं, उलमा हैं, उनकी खिदमत के लिए लोग जो है वो हाथ धुलाते हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। वो अगर धुला रहे हैं, हाथ धुलाते हैं, तो उसमें उनके हाथ धोने में कोई हर्ज नहीं है। लेकिन ख़ुद जो है वो हुक्म दे करके न बुलाए, बल्कि जहाँ तक हो सके अपने हाथ से ही हाथ धुले। जैसे कि वज़ू में दूसरे से मदद लेना मकरूह है, वज़ू में दूसरे से मदद लेना, जैसे कि लोटे से हम वज़ू कर रहे हैं आमतौर पर गाँव वगैरह में होता है, यहाँ तो नल है और हाउस है, इसमें दूसरे से मदद लेने का कोई सवाल ही नहीं। लोटे से जब वज़ू करना होता है तो किसी को हुक्म देना कि तू लोटे से पानी डाल, मैं वज़ू करता हूँ, तो ये तरीक़ा दुरुस्त नहीं है, सुन्नत रसूलुल्लाह के ख़िलाफ़ है, मकरूह है मदद लेना। हाँ, अगर कोई खिदमत के लिए मुकर्रर ही है या कोई अगर किसी बुज़ुर्ग की खिदमत कर रहा है तो वो अगर लोटे से पानी डाले और वो वज़ू करें तो उसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन बुला करके इससे खिदमत लेना ये दुरुस्त नहीं है। खाना खाने के मुतालिक एक मसला ये भी है, तकिया लगाकर या नंगे सर खाना अदब के ख़िलाफ़ है। टेक लगाकर मसनद या तकिया लगाकर आराम से बैठे हुए हैं और खा रहे हैं, आजकल बच्चों की आदत बड़ी ख़राब हो गई, टीवी देख रहे हैं और बिल्कुल लेटे हुए खा रहे हैं, ये आदाब के ख़िलाफ़। उनको तरबियत दी जाए, उनको तरीक़ा सिखाया जाए कि खाने के वक्त ये तरीक़ा नहीं, जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब है। सबसे अहम बात यह है कि बच्चों को खुद भी ये एहसास दिलाना है कि हम रोज़ी किसकी खा रहे हैं,
अल्लाह की दीवी रोजी, तो अल्लाह की रोजी खा रहे हैं और अल्लाह देख रहा है, तो क्या किसी एक अच्छे इंसान के सामने आप ऐसे पैर पे पैर डालकर लेट करके खाएंगे? उसको अच्छा नहीं लगेगा। तो अल्लाह की रोजी खा रहे हैं और अल्लाह तबारक तआला देख रहा है, तो बंदे को आजिज़ी इनकिसारी के साथ कि गोया अल्लाह की बारगाह में वो अदब के साथ बैठ करके खा रहा है, इस तरीके से खाए। तो टेक लगाना ये अदब के ख़िलाफ़, इसलिए कि ये तकब्बुर इससे ज़ाहिर होता है, गुरूर और तकब्बुर ज़ाहिर होता है, घमंड ज़ाहिर होता है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में तकरीबन आपको यही मिलेगा कि तकब्बुर ज़ाहिर ना होने पाए। ये पैर पर पैर डाल करके बैठना जो आम तौर पर सेठों की आदत है, मुतकब्बिरीन का तरीक़ा बताया गया। मुतकब्बिरीन यानी तकब्बुर वाले, नमरूद फिरौन जो बड़े मुतकब्बिर थे, उनका तरीक़ा है। इसलिए पैर पर पैर डाल करके बैठना ये आदाब इस्लाम से नहीं है, तरीक़े सुन्नत नहीं है। लेकिन अगर किसी को ऐसी ज़रूरत है कि कोई तकलीफ़ है और वो पैर पे पैर डाल के बैठना है, तो उसमें कोई हर्ज नहीं। लेकिन बिला ज़रूरत हरगिज़ हरगिज़ ये तरीक़ा, ख़ास तौर पर खाने के लिए ये तरीक़ा दुरुस्त नहीं है। नंगे सर खाना, नंगे सर आजकल तो फैशन ही बना हुआ है, टोपी को लोग मायूब समझने लगे, टोपी पहनने को एक ऐब समझने लगे, हालांकि टोपी सुन्नत रसूलुल्लाह है। मुझे उन लोगों पे ताज्जुब है जो मस्जिद में आकर के टोपी नहीं पहनते हैं नमाज के लिए, उन पे बड़ा ताज्जुब है, तो वो खाने के लिए कब टोपी पहनेंगे? टोपी की ज़रूरत के हवाले से अगर आपको बताऊँ तो आपको सुन करके हैरत होगी कि बाज़ हुकमा ने जो दानिश्वर हैं, जिन्होंने तजुर्बात किए हैं, जिनको अल्लाह ताला की तरफ से ख़ास राजों का इल्म है, उन्होंने फरमाया कि नंगे सर अगर टॉयलेट में, बाथरूम में, बैतुल खला में जाता है तो उसकी वजह से उसे फालिज का असर हो जाएगा। फालिज में पैरालाइज, फालिज का असर हो जाएगा। टॉयलेट में जाना बग़ैर टोपी यानी नंगे सर, तो आप सोचिए कि वहाँ जो है बज़ाहिर देखा जाए तो कोई ज़रूरत नहीं महसूस हो रही है, आदमी सोचता है कि वहाँ जाने के लिए क्या टोपी है। तो बैतुल खला में बग़ैर टोपी के यानी सर नंगे सर जाने से पैरालिसिस फालिज का असर हो सकता है और ये बीमारी लाहिक हो सकती है। तो अब नंगे सर खाना, नंगे सर नमाज पढ़ना, ये कैसे जेब देता है? उन लोगों को इसका एहसास करना चाहिए। और फिर अगर कहा जाए तो कहते हैं क्या कोई फ़र्ज़ और वाजिब है क्या? बहुत ढीठ पने से इजहार करते हैं जब उनको कहा जाए सर टोपी पहन लो, क्या कोई फ़र्ज़ है क्या, कोई वाजिब है क्या? अगर उनसे हम कहें ये पैंट शर्ट भी फ़र्ज़ और वाजिब नहीं, लुंगी भी तो पहन के आप जा सकते हैं, ऑफिस में जाओ लुंगी पहन करके। आदाब को समझते नहीं हैं कि आज उर्फ के अतबार से भी एक अच्छी वज़ा ख़ता ये है कि आप किसी बड़े बुज़ुर्ग की बारगाह में आ रहे हैं तो नंगे सर नहीं आते हैं, बल्कि सर पर टोपी रख के जाते हैं, उनको भी उनका भी लिहाज करते हैं, उनका एहसास करते हैं। तो अल्लाह की बारगाह में, अहकमुल हकीमीन की बारगाह में आ रहे हैं, तो ये नंगे सर आना बिल्कुल ही बेअदबी में महसूस होता है। ये इसलिए मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जितने भी सहाबा आते थे बैठते थे, कभी किसी सहाबी के बारे में आप कहीं नहीं देखेंगे कि वो नंगे सर रहे। एक शख्स आया था जिसके बारे में हदीस में साफ तौर पर है, एक शख्स आया था नंगे सर था। जब कोई अचानक कोई ऐसी हरकत या ऐसे लिबास में आता है जो कोई नहीं कर रहा है, तो उसको बड़े ताज्जुब से बयान किया जाता है। जैसे सहाबी बयान कर रहे हैं कि एक शख्स आया, वो नंगे सर था और वो उसने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बेअदबी का जुमला कहा। नंगे सर था, क्या जुमला उसने कहा? जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माल गनीमत तकसीम कर रहे थे, जो जंगों में जो माल जमा होता है, हुक्म ये था अल्लाह का कि उसको तकसीम फरमा दीजिए, हुजूर तकसीम कर रहे थे। एक शख्स आया जो नंगे सर था, सहाबा इकराम बताते हैं वो नंगे सर था और कहने लगा इदिल या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इंसाफ कीजिए। उसका बोलने का अंदाज इंसाफ कीजिए, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मैं इंसाफ ना करूँ तो रोए ज़मीन पर कौन इंसाफ करेगा? अल्लाह की ज़मीन पर मैं इंसाफ ना करूँ तो कौन इंसाफ करेगा? हुजूर ने फरमाया कि मैं तो इंसाफ ही कर रहा हूँ। हज़रत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु जलाल में आ गए और अर्ज़ करने की या रसूलल्लाह इजाज़त दीजिए इसकी गर्दन उड़ा दो। इसकी जुरात कैसे हुई कि हुजूर के सामने आकर के कह रहा ए दिल या मोहम्मद? हुजूर ने फरमाया छोड़ दो उसको, छोड़ दो, एक फितना हो जाएगा।
फिर बाद में हुजूर ने फरमाया कि इसकी नस्ल से, इसकी पुश्त से एक नस्ल निकलेगी जो कि कुरान बहुत पढ़ेंगे लेकिन कुरान उनके हलक के नीचे नहीं उतरेगा। मतलब वो गुस्ताख था, उसकी फितरत में गुस्ताखी थी, उसके अंदर तकब्बुर था, और वो गुस्ताख वही कहाँ से आया था, बाद में उसकी तहकीक हुई तो वह नजद से आया था, नजद से आया था। इसीलिए कहा गया कि जो मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजद का था उसके अंदर भी गुस्ताखी ही का मामला रहा, और उसके जितने फॉलोवर्स हैं वो सब नजदी कहलाते हैं जो बारगाह मुस्तफ़ा के बेअदब होते हैं। तो अर्ज़ ये करना है कि वो जब आया था उसकी सिफत हदीस पाक में है कि वो नंगे सर आया था, तो नजदियों का ये तरीक़ा है कि वो सर नंगे सर आते थे, और सहाबा का कभी तरीक़ा नहीं रहा। सहाबा तो बाकायदा हुजूर की बारगाह में टोपी या इमामा पहन करके आते थे, और ख़ुद भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामा शरीफ पहनते थे और अंदर टोपी होती थी उसके ऊपर इमामा पहनते थे। यहाँ तक कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबा से फरमाया जो इमामा पहनने लगे, तो हुजूर ने फरमाया कि सिर्फ इमामा मत पहनो, टोपी पहन के उसके ऊपर इमामा पहनो। वजह क्या है? हुजूर ने फरमाया इसलिए कि यहूदी भी इमामा पहनते हैं, लिहाजा उनसे तुम्हारे दरमियान फ़र्क होना चाहिए, इसलिए उनकी मुखालफत के लिए तुम टोपी पहन के इमामा पहनो। तो अब साफ जाहिर है कि टोपी का हुक्म दिया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहनने का, तो आज लोग कहते हैं क्या कोई फ़र्ज़ और वाजिब है? अरे सुन्नत रसूलुल्लाह होना ये कम है क्या? सिर्फ फ़र्ज़ ही को आप अपना रहे, सुन्नत रसूलुल्लाह को नहीं अपनाओगे? अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कुल इन कुंतुम तुहिबूनल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुमुल्लाह। ऐ मेरे महबूब, आप फरमा दीजिए अगर तुम अल्लाह के महबूब बनना चाहते हो तो मेरी इत्तबा करो। तो इत्तेबा कहते ही हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर सुन्नत को अपना लेना, सुन्नत रसूलुल्लाह को अपना लेना, अमल करना, ये इत्तेबाए रसूल है, और इत्तेबाए रसूल ही में अल्लाह की रज़ा है। तो इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में जहाँ भी अहले सुन्नत व जमात हैं वो टोपी पहनने के कायल हैं, टोपी छोड़ने के कायल नहीं। कोई किसी मजबूरी में या किसी वजह से अगर कहीं छूट गई, जैसे कहीं ऑफिस गए, कहीं साथ में नहीं है, तो वो अलग बात है, वरना आम तौर पर जितने अहले सुन्नत व जमात हैं आपने उलमा को देखा होगा, कोई आलिम दीन बग़ैर टोपी के आपको नमाज पढ़ते नहीं दिखेंगे, चाहे हिंदुस्तान में हो, चाहे वो अरब में हो, हरमैन शरीफ़ैन में हो, किसी आलिम दीन को आप देखें कि बग़ैर टोपी के नमाज नहीं पढ़ते हैं। क्यों? जब उलमा इस पर अमल पैरा हैं तो आपको समझ जाना चाहिए कि जिसको सारे लोग मुसलमान अच्छा समझें वो अल्लाह के नज़दीक भी अच्छा है। हदीस पाक है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते मा रआहुल मुस्लिमून हसनन फहुवा इंदल्लाहि हसन। जिसको सब मुसलमान, ख़ास तौर पर उसमें जो उलमा हैं, जो दीन के रहबर हैं और वो अल्लाह का खौफ रखते हैं, तो वो उस पर अमल कर रहे हैं, तो आपको इसका एहसास करना चाहिए। अगर उलमा इसको छोड़ दें तो आप समझ सकते थे, लेकिन आज तक हमने यही देखा अपने अकाबिर उलमा को भी, बुज़ुर्गों को भी, कि वह नंगे सर न खाते हैं, न नंगे सर नमाज पढ़ते हैं, बल्कि वो सर पे टोपी है या तो इमामा है। तो इसलिए हमेशा ख़ुद भी इसकी आदत रखिए, और अपने बच्चों को भी जब भी खाने के लिए बैठे तो उनको ताकीद करते रहें कि बेटा टोपी पहन लो। अगर बच्चे भूल करके बैठ गए तो आप उठा करके उनके सर पे रखिए, तब उनको आदत पड़ेगी। और अगर सिर्फ बोलते रहेंगे तो नहीं, उनको उठा करके सर पे रखिए तो उनकी आदत बन जाएगी और उनको एहसास होगा हाँ वाकई टोपी पहन के ही खाना खाना चाहिए। बहरहाल ये सुन्नत रसूलुल्लाह है, इसमें बहुत सारी हिकमतें हैं, इसमें बहुत सारे मुनाफे हैं। हमारा जहन वहाँ तक पहुँचे न पहुँचे, हम उसके असल राज को जाने न जाने, लेकिन अल्लाह ही बेहतर जानता है कि इसमें कितनी खूबियाँ, इसमें कितनी बरकतें हैं। सिर्फ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत समझकर इस पर आप अमल कर लीजिए, इंशाअल्लाह उसकी बरकतें आपको हासिल होती रहेंगी। अब एक आखिरी एक मसला खाने पीने ही के मुतालिक, रास्ते और बाज़ार में खाना मकरूह है। रास्ते में चलते चलते या रास्ते में खड़े होकर के खाना ये तरीक़े सुन्नत भी नहीं है। जैसा कि आम तौर पर देखा गया कबाब पाव ले रहे हैं वहीं खा रहे हैं खड़े खड़े, ये एक सिस्टम बन गया है। इसमें लोग समझते हैं हमारे लिए आसानी है, कहाँ लेके जाएंगे वहाँ बैठ के खाएँगे घर में। हो सकता हो कुछ लेंगे इस घर में ले जाएँगे तो वहाँ बीवी को बच्चों को भी देना पड़ेगा, यहीं खा लेंगे। अगर खाने ही का शौक़ है तो आप ले जाके घर में बैठ के खाएं, ताकि बच्चे भी साथ में खाएंगे, बीवी भी साथ में खाए, तो उनके लिए अगर लेके जाएंगे तो उसमें बरकत भी होगी। उनको छोड़ के तनहा आप खा रहे हैं,
अच्छा नहीं लगता है। हाँ, अगर कहीं ऑफिस के लिए गए, कहीं जॉब के लिए गए या कहीं काम पे गए हुए हैं, वहाँ अगर ऐसी नौबत आ गई तो वो एक अलग मसला है। लेकिन जहाँ तक हो सके कि सड़कों पे खड़े खड़े, नुक्कड़ पे खड़े खड़े खाने पीने से परहेज़ करें, ये आदाब इस्लामी के ख़िलाफ़ है। ये इसलिए अर्ज़ किया जा रहा है कि इसको आप हल्का ना समझें, इसको हल्का ना समझें, क्योंकि हो सकता हो आपके जहन में हो, अरे आज कहाँ ये सब अमल कर सकेंगे, इतना कहाँ हम दीन पर चल सकेंगे, आप नहीं समझ रहे हैं इसको। अगर इसको आपने महसूस कर लिया कि पूरी दुनिया की सारी कौमों की नज़रें आपके ऊपर हैं, दुनिया की दूसरी कौमें वो आपकी आप पर नज़र रखे हुए कि मुसलमान क्या कर रहा है, सुन्नत रसूलुल्लाह के ख़िलाफ़ अगर कर रहा है, आदाब इस्लामी के ख़िलाफ़ है, तो फिर उनको कहने का मौका मिलेगा, तो फिर किस ज़बान से तुम हुजूर की सुन्नतों की तारीफ़ करोगे, किस ज़बान से तुम आदाब इस्लामी की अहमियत बयान करोगे। ख़ुद उस पर अमल पैरा हो जाएंगे तो दूसरी कौमों को एहसास हो जाएगा कि वाकई इस्लाम कितना अच्छा है कि मानने वालों को अदब के साथ बैठ करके खाने की तालीम देता है। तो इससे दूसरी कौमों पर इसका बड़ा गहरा असर पड़ेगा और उसी बुनियाद पर उनके दिलों में इस्लाम कबूल करने का जज्बा पैदा हो जाएगा। ये इसलिए भी है, एक तो अपनी आदत अच्छी बन जाए, अपने अंदर अच्छे अखलाक पैदा हो जाएं और हम खुद एक बावकार मुसलमान बने, और दूसरी कौमों पर एक अच्छा असर पड़े, दूसरी कौमें देख करके कहें कि इस्लाम इनको यही तालीम दे रहा है। आपने इस बात को हमेशा महसूस किया होगा कि अगर कोई भी कुछ करता है तो उसको यही बोलते हैं, तुम्हारे अब्बा यही सिखाते हैं क्या? अगर किसी का शागिर्द है तो उसको कहें, तुम्हारे उस्ताद यही सिखाते हैं क्या? अगर कोई गैर मुस्लिम आपसे ये कहे, क्या तुम्हारा इस्लाम यही सिखाता है, तुम्हारे नबी ने तुमको यही सिखाया है खड़े होकर खाना, तो आपके पास जवाब क्या होगा? हमारे नबी ने तो ऐसा नहीं सिखाया है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खाने के लिए तरीक़ा बताया है, इस्तिंजा के लिए तरीक़ा बताया है, वो सारे तरीक़े हम अपना लें तो इंशाअल्लाह जो आज दुनिया में इस्लाम से, मुसलमानों से जो लोग नफ़रत कर रहे हैं, वो इस्लाम से नफ़रत नहीं करेंगे बल्कि इस्लाम के दामन में आना पसंद करेंगे। आज हमारी हरकतों की वजह से, हमारे अखलाक की वजह से लोग दूर होते जा रहे हैं, इस्लाम से माज़ल्ला नफ़रत कर रहे हैं। लिहाजा गुजारिश ये है कि तरीक़े सुन्नत को अपनाएं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नतें हैं, आदाब इस्लामी है, उसी पर अमल करने की कोशिश करें। इसमें हमारे लिए कई एतबार से फ़ायदा, एक तो अखलाक भी अच्छे होंगे, सवाब भी हासिल होगा, और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि सुन्नत रसूलुल्लाह पर अमल करने वाला अल्लाह का महबूब बन जाता है, अल्लाह उसे अपना महबूब बना लेता है, और जो अल्लाह का महबूब बन जाए उसकी दुनिया भी बेहतर है, उसकी आखिरत भी बेहतर है। अल्लाह ताला हम सबको इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। या अल्लाह या रहमान या रहीम या ज़ल जलाल वल इकराम या बदीअ अस्समावाति वल अर्द या इलाहा अल आलमीन या रहमान रहीम, अपने हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सदके तुफेल हम सबको तमाम सुन्नत मुस्तफ़ा पर अमल की तौफीक अता फरमा। या इलाहा अल आलमीन या रहमान रहीम, या अल्लाह अपने महबूबों के नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह आदाब इस्लामी को अपनाने की तौफीक अता फरमा। हर खिलाफ शरा काम और तमाम हराम चीज़ें और तमाम बद मज़हबों के अखलाक व आदात और अक़ीदों से हम सबको महफूज फरमा। या इलाहा अल आलमीन या रहमान रहीम, या अल्लाह तेरे हबीब सल्लल्लाहु तआला वसल्लम की सच्ची महब्बत, उल्फत, एहतराम हमारे दिलों में बसा दें। या अल्लाह हमारे अमल को दुरुस्त फरमा दें, बेहतर फरमा दें। आज का दिन एक बड़ा ही मुबारक दिन है, जैसा कि शायद आपको मालूम है कि कुतुब मुंबई हज़रत सैयदना बाबा बहाउद्दीन शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह का आज उर्से पाक भी है, लिहाजा याद आ गया इसलिए सूरह फातिहा एक मरतबा और तीन मरतबा सूरह इख़लास पढ़ लें, उनकी बारगाह में इसाले सवाब करेंगे। या अल्लाह या रहमान या रहीम या ज़ल जलाल वल इकराम या बदीअ अस्समावाति वल अर्द, या अल्लाह जो कुछ भी हमने कुरान करीम की तिलावत की है, सूरह फातिहा, सूरह इख़लास, अज़कार और औराद वज़ाइफ़, इन सब का सवाब मेरे आका हुज़ूर रहमतुल आलमीन और रहमना फ़िदाह जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकसपना में नज़र, या अल्लाह कबूल फरमा। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से तमाम अंबिया इकराम मुरसलीन अज़ाम अलैहिस्सलाम की बारगाह मुक़दसा में नज़र, या अल्लाह कबूल फरमा।
सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम आबा व अजदाद उम्महातुल मोमिनीन औलाद इमजाद बनाते ताहिरात अहले बैत अतहार तमाम सहाबा इकराम सहाबिया ताबईन इकराम तबे ताबईन इमाम मुश्ताहिदीन तमाम औलिया कामिलीन बुजुर्गान दीन मशाइख इज़ाम के अरवाहे तैयबात को इसका सवाब अता फरमा, बिलखुसूस बिलखुसूस हज़रत सैयदना बाबा बहाउद्दीन अस्फहानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की रूह तय्यिब व ताहिर को नज़र ए अल्लाह कबूल फरमा। हम सब ने मिलकर जो कुछ भी कुरान करीम की तिलावत की है, ज़िक्र अज़कार और अदा अज़ाए पढ़े या अल्लाह, इसका सवाब सरकार सैयदना बाबा बहाउद्दीन शाह रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह पाक में नज़र ए अल्लाह कबूल फरमा। जुमला मोमिनीन मोमिनात मुस्लिमीन मुस्लिमात के अरवाह को इसका सवाब अता फरमा। या अल्लाह तेरे महबूब औलिया कामिलीन के सदक़े में हम सब की तमाम परेशानियों को दूर फरमा। या अल्लाह हमारी हर मुश्किल आसान फरमा, तमाम मुसीबतों को दूर फरमा। या अल्लाह हमें दुश्मनों के शर से हासिदीन के हसद से महफूज फरमा, ज़मीनी आसमानी हर किस्म की आफत व बला से महफूज फरमा, तमाम बीमारियों से महफूज फरमा। या अल्लाह हम में जो भी बीमार हैं उन्हें शिफाए कामिला आजिला सेहत व आफियत व तंदुरुस्ती अता फरमा। या रहमान रहीम, या अल्लाह अपने खुसूसी फजल व करम से हमारी रोज़ी में रोज़गार में उम्र में खैर व बरकत अता फरमा। या अल्लाह हमें रोज़ी के मामले में किसी का मोहताज न रख, सिर्फ तेरा मोहताज, हर किसी की मोहताजी तंदस्ती ज़िल्लत रसवाई से बचा। या अल्लाह या रहमान या रहीम, या अल्लाह या रहमान या रहीम, या अल्लाह या रहमान या रहीम, हमें कर्ज के बोझ से नजात अता फरमा। हम में जो भी कर्ज़दार हैं उन्हें कर्ज़ की अदायगी के असबाब अता फरमा। या अल्लाह हमारे मसाजिद हमारे मदारिस हमारी खानकाहों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह हमें ज़्यादा से ज़्यादा तेरे दीन पाक की खिदमत की तौफीक और जज्बा अता फरमा। अहकाम शरा पर अमल करने और अहकाम शरा की तबलीग व इशाअत की हमें तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत को बेहतर फरमा दे। या अल्लाह हमें दुनिया और आखिरत की कामयाबी और भलाई अता फरमा। या इलाहल आलमीन या रहमान रहीम, हमें आखिरी सांस तक ईमान पर ज़िंदा रख, ईमान ही पर खात्मा नसीब फरमा। اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد المعين الجود والكرم وعلى اله وصحبه وبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاه